अस्सलाम वालेकुम। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं G3 एल्युमिनियम Qmobile पाकिस्तान बेस्ट मोबाइल फ़ोन। बहुत ही प्यारा मोबाइल फ़ोन, 2.4 स्क्रीन G3 एल्युमिनियम, 2 सिम कार्ड स्लॉट, फ्लैश लाइट, 4000 mAh बैटरी, फुल सेल बैटरी 4000 mAh। सीधा कर। इसकी फ्लैश लाइट, सुपर एमोलेड सिस्टम, ब्यूटीफुल टॉर्च, इनबॉक्स, ब्लैक लिस्ट, वाइट लिस्ट, कैमरा, बहुत ही प्यारा मोबाइल। इसमें 2 कलर मौजूद है, सिल्वर और गोल्डन। बहुत ही प्यारा मोबाइल है। कैमरा और सबसे अच्छी बात, साथ N70 3 पिन चार्जर और Qmobile चार्जर।